हे गाइस, वेलकम बैक टू माय दिस न्यू वीडियो। फ्रेंड्स, आज की वीडियो जो होने वाली है आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि फ्रेंड्स आज की वीडियो में भी हमने एक न्यू प्रोडक्ट मंगाया है जिसका हम अनबॉक्सिंग करके आपको ज़रूर दिखाएंगे और उसके एक्सपीरियंस, उसकी डिटेल्स सब कुछ आपको बताएंगे। तो इस वीडियो में तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, फुल टू फुल वीडियो देखें, पूरा वीडियो देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके कि प्रोडक्ट कैसा है, आप कंपेयर करना है, आपको खरीदना है कि नहीं खरीदना है। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको दिखाते हैं अपना प्रोडक्ट जिसको हमने फ्लिपकार्ट से बाय किया है। जैसे कि आपको बताया कि प्रोडक्ट का अनबॉक्सिंग होने वाला है, तो फ्रेंड्स प्रोडक्ट आपको सबसे पहले दिखा देते हैं है क्या क्या। तो फ्रेंड्स सबसे पहला फर्स्ट प्रोडक्ट हमारे सामने है ये कुछ सर्किल का जो कीबोर्ड है, सर्किल 23 मॉडल नंबर इसका नंबर है। तो फ्रेंड्स ये कीबोर्ड हमारे सामने वाला है और साथ में एक हमने एक्स्ट्रा कीबोर्ड मंगाया है जिसको आप गेमिंग यूरो आरपीएम यूरो गेमिंग के नाम से आप जान सकते हैं। ये कीबोर्ड कुछ इस तरीके से होने वाला है। इन दोनों को आज अनबॉक्सिंग करेंगे, दोनों का कंपेयर करेंगे कि इन दोनों में से कौन सा अच्छा कीबोर्ड होने वाला है, कौन सा अच्छा चलेगा, कौन सा स्मूथ चलेगा। फ्रेंड्स इसके बाद अगर आप इसे बाय करना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप डायरेक्टली इसे बाय कर सकते हैं। तो अनबॉक्स करने से पहले सबसे पहले इनका प्राइस जान लेते हैं। एक जो आपको गेमिंग कीबोर्ड मिला है उसका प्राइस होने वाला है 699, यानी कि 700 रुपये के अंदर में ये आपको कीबोर्ड प्राप्त हो जाएगा। और जो सेकंड कीबोर्ड है आपका सर्किल का कीबोर्ड, वो आपको 450 रुपये तक मार्केट में भी मिल जाएगा और साथ में ऑनलाइन शॉप पे ऑनलाइन पे भी मिल जाएगा। आपको इसे ऑनलाइन बाय कर सकते हैं, मार्केट से बाय कर सकते हैं। दोनों कीबोर्ड को आप चाहे जहां से बाय कर सकते हैं, जहां से आपकी इच्छा हो वहां से बाय कर। तो फ्रेंड्स फटाफट कर लेते हैं बॉक्स को, चलिए दिखाते हैं। सो फ्रेंड जैसे कि आपको दिख रहा है कि दोनों बॉक्स हमारे सामने रखे हुए हैं, एक ऊपर है वही एक उसके जस्ट नीचे। जैसे कि ये सर्किल का है, उसके बाद आपका ये मिलता है यूरो प्रो गेमिंग का आरपीएम का कीबोर्ड मिल जाता है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे, मेरे ख्याल से आपको इससे करना चाहिए। तो सबसे पहले हम इसको ओपन करेंगे। तो ओपन करने के लिए आपको इस साइड से इसको ओपन कर लेते हैं। फटाफट सबसे पहले बॉक्स को ओपन करेंगे और देखेंगे इसके अंदर है क्या क्या। तो हमने यहाँ पे बॉक्स ओपन किया और इसको खोला। तो फ्रेंड्स सबसे पहले यहाँ पे मिल जाता है आपको वारंटी कार्ड। तो वारंटी कार्ड में आप देख सकते हैं डिटेल्स, क्या क्या सारी डिटेल, हाउ टू क्लेम और टर्म्स एंड कंडीशंस, प्लीज़ नोट, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, बेसिक सारी डिटेल यहाँ पे दी हुई है। यूएसबी कीबोर्ड किस किस कंडीशन में यहाँ पे क्लेम हो सकता है, क्या क्या सारी वारंटी डिटेल्स है, ये सारी डिटेल आपको यहाँ बताई है। तो उसको करते हैं साइड में और इसके बाद ओपन करते हैं। पहले इस नीचे वाले बॉक्स को हटा देते हैं और इसके बाद ओपन करते हैं हम अपने इस कीबोर्ड को। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले जब हमने इस बॉक्स को खोला तो हमारे सामने कुछ इस प्रकार से रैपिंग किया हुआ ये कीबोर्ड मिला, जो काफ़ी पॉलीथीन में, पेपर्स में रैप किया हुआ है। तो बॉक्स को साइड करते हैं और इसे इस बार ओपन कर लेते हैं। तो रैप को फटाफट इजीली हटाते हैं यहाँ पे। तो रैप को फटाफट हम इसे निकाल देते हैं। तो फिलहाल के लिए हमारा रैप काफ़ी थोड़ा सा बड़ा था, तो हमने रैपर हटाया और इसके बाद इसे कीबोर्ड को ओपन किया। वाह, तो यहाँ पे आपको मिल जाता है यूरो गेमिंग का, आरपीएम यूरो गेमिंग का लोगो और इसके बाद इसके सारे कीबोर्ड्स जो है ये कुछ इस प्रकार से मैकेनिकल कीबोर्ड के तरीके से ही बना हुआ है और जिसकी बटन है काफ़ी कुछ सॉफ्ट है, ईजिली आप इसे वर्क कर सकते हैं। और इसका जो वर्क करने का एक्सपीरियंस है, हो सकता है, मुझे लगता है कि कुछ बेटर ही बहुत अच्छा होने वाला है। तो इसे एक बार प्लग इन कर लेते हैं अपने कंप्यूटर में और इसे देखते हैं कैसे ये वर्क करता है और इसकी लाइटिंग क्या है, किस प्रकार से ये जलती है। वैसे तो RGB है तो इसके अंदर लाइटिंग का इफेक्ट तो आपको मिल ही जाएगा। अब लाइटिंग लगातार चलती है या एक ही तरीके से बदलती है, तो देखते हैं। इस बार इसको लगाते हैं, पहले प्लग करते हैं। सो फ्रेंड्स हमने इसे प्लग कर लिया है। प्लग करने के बाद आपको अभी इसी लाइटिंग में दिख रही है। तो फ्रेंड्स ये जो स्क्रॉल लॉक का बटन है, जैसे यहाँ पे क्लिक करते हैं या टाइप करते हैं तो ये जो इसकी लाइटिंग है, लाइटिंग चल जाती है और जैसे ये इसे टैप करते हैं लाइटिंग जो है बुझ जाती है। हो सकता है लाइटिंग आपको ढंग से ना दिख रही है, तो फ्रेंड्स ऊपर करके दिखाते हैं। लाइटिंग जो है कुछ इस प्रकार से है, यहाँ पे रेड्स, उसके बाद ग्रीन, ये ब्लू। और वैसे तो लाइट की वजह से ये प्रॉपर दिख नहीं रहा है आपको कि लाइटिंग कितनी तेज़ है। अगर यहाँ पे अंधेरा होता तो ज़रूर ये दिखता कि कितनी तेज़ यहाँ पे इसकी लाइट है। तो एक बार अंधेरा करके देख लेते हैं।
लाइट कितनी तेज़ है इसकी। सो फ्रेंड्स देखते हैं एक बार। जैसे कि आपने यहाँ पे देखा, जब मैंने लाइट को ऑफ किया, सारी लाइट को स्विच ऑफ किया, तो यहाँ पे इसकी लाइट काफ़ी ब्राइट थी और देखने में काफ़ी बहुत ही मज़ा आ रहा था, अच्छा लग रहा था। तो अब करते हैं नेक्स्ट वाले कीबोर्ड को ओपन। उसके बाद हम करेंगे इन दोनों का कंपैरिजन कि कौन सा बेस्ट है और कौन सा हमें लेना चाहिए। तो इसको कर लेते हैं साइड में, फटाफट इसको निकाल लेते पहले बार। तो हमने इसको निकाला अपने कंप्यूटर से और इसे कर दिया यहाँ पे कॉर्नर में। तो जो नेक्स्ट है हमारा ये सर्किल का, बेसिकली अभी इसे भी ओपन करते हैं। नॉर्मली कीबोर्ड की तरह ये भी कीबोर्ड है, गेमिंग कीबोर्ड तो नहीं है, फिर भी ये इसका परफॉर्मेंस जो है कुछ बेटर ही होगा। देख लेते हैं। तो फटाफट इसको कर लेते हैं ओपन। यहाँ से हमने इसे ओपन किया और इसके बाद इसे ओपन इसकी तरह तो गेमिंग कीबोर्ड की तरह इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, ज़्यादा रैपिंग नहीं किया हुआ है। और इसके अंदर देखते हैं और क्या क्या है। तो सबसे पहले यहाँ पे हमारा निकल के आया है कंप्लीट टेक्नोलॉजी। यहाँ पे इसका वारंटी कार्ड है। अभी तो बेसिकली कुछ भरा नहीं गया है, जहाँ से हमने इसको बाय किया था। तो यहाँ पे कुछ कस्टमर नेम नूम कुछ नहीं लिखा है। तो कर लेते हैं इसको साइड में और इस बॉक्स को भी करते हैं हटाते साइड में। ये कीबोर्ड वेट में लगभग मेरे ख्याल से 250 ग्राम, ऐसे इस 250 ग्राम कम से कम। और जो ये कीबोर्ड है, ये वाला कीबोर्ड है, तो ये जो है काफ़ी लाइट वेट का है और आपको ये इसमें थोड़ा सा ये भारी मिल जाता है देखने के लिए। ये कुछ थोड़ा सा इससे तो आपको गेमिंग कीबोर्ड से ये कुछ ज़्यादा ही भारी मिलेगा। तो इसे प्लग इन कर लेते हैं एक बार माउस में। इसमें देखते हैं लाइट जलती है कि नहीं जलती है। सो फ्रेंड्स हमने यहाँ पे इसे प्लग इन कर लिया है। इसमें लाइट तो नहीं जली, लेकिन ये वाली लाइट आपको दोनों मिल जाती है, जहाँ पे ये कैप्स लॉक का और नंबर लॉक का और डाउनलोड का जो लाइट है यहाँ पे आपको मिल जाती है। और ये कीबोर्ड भी मैकेनिकल कीबोर्ड ही है, जो इसकी बटन्स है जो ऊपर कुछ उठी हुई हैं। तो पेपर जो को भी जाता है, पेपर जाता है, कोई गंदगी जाती है तो ईज़िली यहाँ से क्लीन हो सकता है। और आप इसे ईज़िली बहुत अच्छी तरीके से, काफ़ी सॉफ्ट, मुझे तो गेमिंग कीबोर्ड से बहुत ही सॉफ्ट लग रहा है ये, क्योंकि इस मज़ा ही कुछ और है। इसका एक्सपीरियंस कुछ अलग ही है। और जहाँ तक मैं आपको बता दूँ, ये जो गेमिंग कीबोर्ड है ये सपोर्टिंग किसी मदरबोर्ड में नहीं करता है, सब में तो नहीं करता है। जो लेटेस्ट है उसमें हो सकता है आपका सपोर्ट ना करे। तो मेरे हिसाब से तो ये वन ऑफ द बेस्ट कीबोर्ड ये मेरे को लगा। सर्कल वाला काफ़ी अच्छा है। फ़िलहाल ये भी अच्छा है, आप इसे बाय कर सकते हैं। तो आपके कंप्यूटर में अगर सपोर्ट करता है तो आपके लिए बेस्ट है। उसके बाद आपका नंबर आता है इसका सर्कल का, तो इसका भी जो है काफ़ी मज़बूत है। मॉडल नंबर इसका C23 है, जो काफ़ी अच्छा है, गुड लुकिंग है और वर्क करने में भी काफ़ी बेस्ट कंडीशन है। तो सो फ्रेंड्स, तो कुछ हमारे प्रोडक्ट इस प्रकार से हैं। तो वीडियो आपको कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा। कीबोर्ड कौन सा आपको अच्छा लगा। आप अपने एक्सपीरियंस अगर बाय करते हैं, अपने एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कीजिएगा हमसे। और साथ में फ्रेंड्स, अगर नए हो तो कृपया चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा के जाएं।